ऑनलाइन किसान चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। बिका हुए किसान भैया ट्रैक्टर जो है ये मैसी 1035 ट्रैक्टर है। मैसी फर्गूसन 1035 DI किसान भैया ट्रैक्टर है। किसान भैया वीडियो को पूरा देखें, वीडियो में पूरी जानकारी दी जाएगी। किसान भैया अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, अब घंटे का बटन दबा दें। किसान भैया ट्रैक्टर जो है मैसी फर्गूसन 1035 DI किसान भैया ट्रैक्टर जो है ये 3 सिलेंडर के लाइन पंप के साथ में किसान भैया ट्रैक्टर है। ट्रैक्टर बिल्कुल बढ़िया है, बिल्कुल अच्छी कंडीशन में। एक ट्रैक्टर जो है ये 42 HP का ट्रैक्टर किसान भैया। ट्रैक्टर के आगे वाला पहिया 60016 के है, जो कि अभी टायर 10% बच रहे हैं किसान भैया। पिछले वाले टायर इसके 13/28 के हैं, जो कि अभी 50% बच रहे हैं किसान भैया। ट्रैक्टर कंडीशन बिल्कुल A1 का है, बिल्कुल साफ़ सुथरा किसान भैया ट्रैक्टर है। ट्रैक्टर जो बिकाऊ है गुड़गांव में बिकाऊ है, हरियाणा गुड़गांव में। किसान भैया ट्रैक्टर जो बहुत अर्जेंट में सेल होने वाला है। ट्रैक्टर की मॉडल की बात करें, ट्रैक्टर जो है ये 2008 मॉडल है। आपको पड़ने वाला है मात्र 85,000 रुपये में किसान भैया।